बसमरिम अजी तलाबा तलबात आज हम नाइन्थ क्लास तर्जम क़ुरान की पहली सूरत का तजमा पढ़ रहे हैं सूरत मरियम सूर मरियम का कौन सा तजमा है ये हम पहले पीछे भी देख चुके हैं पहले वीडियो में भी बात कर चुके हैं और यहाँ पर भी लिखा होता है ताकि साथ हमारे जहन में रहे कि ये लिखा हुआ है के सुरम मरियम की आयत तीस था आयथ छत्तीस के बाद महाभारत तर्जमे का इम्तहान लिया जाए हाँ ये देखें ये वाले हैं जो आ, अल्फाज मानी हैं और ये एक्सरसाइज के अल्फाज मानी हैं ये इंतहाई ज़रूरी है इन्हीं में से मानी आप तर्जे अफाज मानी लिखे हैं कुछ ये आप देखेंगे तो ये नीचे सारे अल्फाज मानी दिए हुए हैं ये भी ये उसी में से हैं अगर कोई कदा लफज कोई किसी जगह पर चेंज भी हो तो वो भी आपने करना है तो ये इन फाजमानी में से जो पीछे लिए गए तो इसलिए ये भी साफ करने है। तो अभी तीस तक छत्तीस नंबर थे, तो जेन में रख ले जहाँ से तर्जमा शुरू हो रहा है ये आयत देखें उनतीस नंबर है पीछे और यहाँ से शुरू हो रहा है ये तीस नंबर थे पहली वर्क है, है फेल माजी उसने कहा जब अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल होता है तो उस उसने फरमाया भी हो सकता है और यहाँ भी इस्तेमाल हो रहा है के लिए जब अलैहिस्सलाम ने गहवारे में बात की तो ये क्योंकि पीछे उस सूरत का हवाला पूरे ज़िक्र हो रहा है तो उसी बराये में ये बात हो रही है तो इसलिए जहाँ पे तर्जमा आपको मिला हुआ है वो बच्चा बोल उठा यानी उस बच्चे ने कहा उसने कहा बच्चा बराकट में लिखा हुआ है इसका तर्जा कहा से बोल उठा यानी बच्चे की तरफ नस्बत है कि वो बच्चा बोल उठा यानी बच्चा कौन था इस्लाम तो हज़रतसी इस्लाम बोल उठे इन्नी बेशक मैं इसका तर्जमा है बेशक मैं अब्दुल्ला का बंदा ये दोनों इसम हैं और अब्द की नस्बत है अल्लाह ताम के, के साथ अब्दुल्ला का बंदा तो फिर का तर्जमा क्या हो जाएगा वो बच्चा बोल उठा बेशक मैं अल्लाह का बंदा हूँ उसके बाद हा गया। मुझे अता फरमाई है अल किताब किताब। उसने मुझे कि, अता फरमाई है किताब तो आत गया उसने मुझे अता फरमाई जो वर्ब होता है फेल होता है अरबी का उसमें फाइल भी होता है साथ ये बात ज़ेन में रख लें अभी समझ नहीं आई तो इन साथ अरबी ग्रामर वाली जो क्लास है उस पर आप साथ, साथ गौर करते रहेंगे आपको समझ आती रहेगी हम इसलिए ज़्यादा इधर तरकीब में कोई ज़्यादा गहरी बातें नहीं कर रहे सिर्फ आज़मानी को ही देखेंगे जब समझ आ जाएगी फिर बंदा ज़्यादा बातें नहीं कर लेता है तो आता नहीं या उसने मुझे अता फरमाई अल्किताब वब किताव, तो उसने मुझे किताब अता फ़रमाई वजह आलानी और उसने मुझे बनाया नबी या नबी तो यहाँ पे लिखा है और मुझे नबी बनाया उसने वैसे भी आगे पीछे और मुझे नबी बनाया पूरे का तर्मा और उसने क्या वा, नाम है वाव नहीं है और यही लगाएंगे उसने मुझे किताब अता फरमाई और यहाँ पे वाव है वाव का मानी क्या होता है और ये जो इस तरह का मानी है साथ साथ जेन में रख लें ये बाद में फिर आपको और ज़्यादा आसानी हो जाएगी कि वजह अल नबिया और मुझे नबी बनाया उसके बाद अगली आया मुबारक पे आ जाए वाह वही वहीफाज है लफज हैं तो वाह और जा अलानी उसने मुझे बनाया मुबारकन बाबरकत बरकत वाला अभी बेबरकत और बाबरकत का माना आपको मफून समझ होना चाहिए बेबरकत जिसमें बरकत ना हो बाबरकत बरकत वाला तो यहाँ पे बाबरकत है उसने मुझे बाबरकत बनाया आई नामा न ये फाजमानी भी हैं फाजमानी को अच्छे तरीके से पहले याद करें और उसके बाद तर्जमा पढ़े जब भी तर्जमा पढ़े आईना बांतु जहाँ भी मैं हूँ या जहाँ कहीं भी मैं हूँ कुंतू मैं हूँ के मानी में आ रहा है जहाँ कहीं भी मैं हूँ तो और मुझे बाबरकत बनाया जहाँ कहीं भी मैं हूँ यहाँ तक इसका तर्जमा होगा और उसके बाद वाह ओ सा और औसानी उसने मुझे हुक्म फरमाया ये फेल है तो अगे याद मुतकल लग गया कि औ नी और उसने मुझे हुक्म फरमाया किस चीज़ का विसलाती ये जो बा होती है बाज़िर भी यहाँ पे बिस्मिल्लाह में भी आती है आमन तो बिल्ला ही बहुत सारी जगह पे इस्तेमाल है तो इस बा का माना क्या है वैसे के साथ साथ के माने में आते लेकिन यहाँ पे किस माने में आ रही है आ, का के माने में विसलाती नमाज का ये भी जो है ये का के माने में आ रही है और असरात नमाज मुझे और उसने मुझे नमाज का हुक्म फरमाया यहाँ पे सिर्फ लिखा और मुझे नमाज का हुक्म फरमाया वक़ाती और जक़ार का बाक़त जक़़त का मानी जिकात का तो यहाँ पे और पूरा तर्जमा और मुझे नमाज और जक़ात का हुक्म फरमाया माँ दुम तो हैया जब तक मैं हैया जिंदा रहूँ माँ दुम तो जब तक मैं रहूँ हैया जिंदा जब तक मैं जिंदा रहूँ तो यहाँ तक इसका तर्जमा गया उसके बाद अगली है वाह और बर्रन तो बरदन कमाने यहाँ पे लिखा हुआ अच्छा शुरू करने वाला बरदान अच्छा शुरू करने वाला बी तीन इसके अंदर आया बी उसके बाद वालिदा उसके बाद थी तो यह आगे लगी हुई है तो यहाँ पे आ गया वालिदा अक्सर बच्चे यहाँ वालिदैन लिख देते हैं तो यहाँ वालिदैन नहीं है वालिदा है सिर्फ बे ती लगी हुई आगे तो मेरे में आ रही है बेवालती अपनी वालदा तो इसलिए जहां जुमले में जब लिखेंगे तो अपनी वालदा के साथ इस पूरे का तर्जुमा देगाती अपनी वालदा के साथ वाह और बर्रा एक शुरू करने वाला बे वालिदाती अपनी वालिदा के साथ और अपनी वालदा के साथ अच्छा शुरू करने वाला बनाया है ब्रैकेट में लिखा हुआ तो ये जुमला एक बन गया उसके बाद वाह और अच्छा एक और बात में रखें कि हज़रत ईसल वालदैन आप इस वजह से भी नहीं लिख सकते कि बात आपको ये बात समझ में आ गई कि ईसा सलाम के बारे में बात हो रही है और ईसा के वालद नहीं थे वालदा थी बगैर बाप के पैदा हुए हैं तो इसलिए यह बात भी समझ में आती है कि जहाँ वालदा की बात ही हो रही है वालदेन की बात नहीं हो रही है ये भी थोड़ा सा जहन में रखें बच्चे अक्सर यहाँ पर गलती करते हैं तो वह हर लम नहीं या जालनी उसने मुझे बनाया जब्बारन शकीन दो दोनों वो मफूल आ गए हैं यहाँ पे आ, सरकशो नाफरमान सरकशो नाफरमान और उसने मुझे सरकशो नाफरमान नहीं बनाया तो वालू वाह का मानी और सलामती है असलामू सलामती अलैया ये लफ्ज़ है अलैया मुझ पर अलग का मानी पार होता है लेकिन यहाँ पे दो या है आ जाए उसके नीचे दो हरुफ होते हैं जिस हरफ़ पर भी शद होती है तो यहाँ पे दो या है एक अला का और एक या मुतकलम अलिया मुझ पर तो ये अल्फाज अल्फाजमान में भी शामिल है इसलिए याद रखना है वह सलाम और सलामती है अलैया मुझ पर यौमा यौम याँम तो उर्दू में भी लफ इस्तेमाल होता है दिन के मानी में आता है तो जिस दिन के मान में आ रहा है जिस दिन व लितु मैं पैदा हुआ इसका मानना है वित्तु मैं पैदा हुआ वाह और यम जिस दिन अमूतु मैं वफात पाऊंगा मैं इसमें आ रहा अभी आप तो कहेंगे कि मैं तो पता नहीं आना का मानी होता है किसका लेकिन यहाँ पे जो है वो अमूतू का माना भी आ, मैं के माने में आएगा ये बाद में समझ आ जाएगी जब हम पढ़ेंगे मुझे चीजें तो फिर थोड़ा पढ़ेंगे तो अमूतु मैं मुफाद पाऊंगा वाह और यौमा जिस दिन उबासु, उठाया जाऊंगा हैया जिंदा तो और जिस दिन जिंदा करके उठाया जाऊंगा जाऊँगा वो आसू और जिस दिन जिंदा करके उठाया जाऊंगा यहाँ तक इसका उसके बाद अगला है जालिका जालिका असल में तो आ, ये आ, आप देखें तो ये के माने में वो के माने में इस्तेमाल हो रहा है लेकिन यहाँ पे ये के माने में आ रहा है वैसे वो के माने में भी आता है तो ये के माने यहाँ पे आ रहे हैं ये जेहन में रख लेंगे ईसा ईसा है। ये हैं ईसा अल्लाम बिन का मान क्या होता है बेटा मरियम मरियम का ईसा इब्ने मरियम मरियम अलैहा सलाम के बेटे ईसा तो ये मरियम अलैहा सलाम यहाँ पर भी ध्यान रखें मोनस के लिए जब भी आएगा अलैहा आएगा और मुजक्कर के लिए अलह ही आता है ये देखें ईसा अलई ही आया और मरियम अलैहा हा यहाँ पे हा कौन सी है तो इससे भी आपको थोड़ा ध्यान में चाहिए कि ये हा जो ना वो ये Uh, लफ वाली हार होती है ये मुन्नस के लिए इस्तेमाल होती है और ये वाली हार होती है ये मुजक्र के लिए इस्तेमाल होती है तो यहाँ पे मरियम ये मरियम सलाम के बेटे ईसा असल्लाम हैं उसके बाद है कौला कौल का मानी बात अल अलक्क सच्ची तो कौल अलक्की सच्ची बात तो कौल अल हक की के जमाने में यहाँ लिखा हुआ है ये ही सच्ची बात है जी में फी ही तो जिस तो फी ही में इसमें वैसे होता है कि जब हो जाएगा तो दोनों मानी मिलकर आगे जिसमें यम तारून वो लोग शक करते हैं वो शक करते हैं तो लोग जमा का इस वजह से लोग भी लग गए जिसमें लोग शक करते हैं अल्लाजी फी ही यम तरून जिसमें वो शक करते हैं या वो लोग शक करते हैं तो यही सच्ची बात है यही सलाम के बारे में अल्लाह तबारक ताली फरमा दें क्योंकि हम ज्यादा तशरी सिर्फ तर्जा कर रहे हैं तो यही सच्ची बात है जिसमें लोग शक करते हैं क्योंकि ईसीम के बारे में जो वो लोगों का अदा था कि ये ईसीम नाउज़ बिल्ला इनके वालद नहीं हैं तो अल्लाह के बेटे हैं जब मुतल आते तो अल्लाह तबारक वाली ने फरमा दिया कि ये मरियम के बेटे हैं यही सच्ची बात है जिसमें लोग शक करते हैं उसके बाद माँ का ना माँ नहीं के माने में आ रहा आ, है लाही का यहाँ पे काना जो लफ्जी माने में आ रहा है यहाँ पे है के माने में आ रहा है लाही अल्लाह के लिए ये नहीं है तो यहाँ पे अल्लाह की अल्ला ये शान नहीं है अल्लाह की ये शान नहीं है लफ्जी मानी अगर देखें अल्लाह के लिए ये, ये नहीं है तो अल्लाह की ये शान नहीं है अन यद अन के यत्ता वो बनाए कि दोनों लफ्ज़ इकट्ठे होकर आए हैं फाजमान भी आएंगे पाखा कि वो बनाए तो इसलिए आप दोनों को इकट्ठा याद करें वाला दिन कोई बेटा अल्लाह की ये शान नहीं कि वो किसी को अपना बेटा बनाए इधर तक था है वाला दिन तक और ये सुबह हो सुबहाना और हो भी है तो हो वो सुबहाना पाक है वो पाक है ये सुबहाना होगा तजमे अक्सर लोग यहाँ पे गलती कर जाते हैं कि जी इधर से शुरू होता होगा तो यहाँ आगे फिर अगले जुमले का तर्जमा शुरू होता है अमरन जब कदा वो इरादा फरमाता है अमरन किसी चीज का यहां पर चीज़ आया काम भी हो सकता है तो जब वो किसी काम का इरादा फरमाता है या किसी चीज लिखा हुआ तर्जमे तो आप चीज ही करें जब वो किसी चीज का इरादा फरमाता है तो फा नमा तो बेशक फ़ा तो नमा बेशक या कुल वो कहता है लहू उसे उस से उसे काम को या उस काम से कहता है कौन हो जा फ तो वो हो जाता है अभी यहाँ पे हो जाती है लिखा हुआ है तो क्योंकि इधर चीज़ लिखा है तो इस हिसाब से आपने भी यहाँ पे हो जाती है चीज़ के हवाले से लिखना है हालाँकि जोनबो मुजक्कर का इसी का इस्तेमाल होगा लेकिन यहाँ पे क्योंकि चीज़ है तो आपने उसके हिसाब से हो जाती है तर्जम करना है अगर आप यहाँ से काम लिख दें तो फिर यहाँ पे जाता है उस हिसाब से तर्जा बन जाएगा आपका जुम्मन ठीक हो जाएगा तो जहाँ पे क्योंकि चीज़ लिखी आप भी चीज़ लिखें और यहाँ पर भी फिर उसके हिसाब से तर्जमा जाती है करें तो जब वो किसी चीज़ का इरादा फरमाता है तो इससे यही फरमाता है कि हो जा तो वो हो जाती है यहाँ तक हो गया या कौन तक आगे हाजी वाह और इन का कमी बेशक अल्लाह अल्लाह रब्बी मेरा रब है रब्बी रब होने माने रबी तो यहाँ पे या लगी आगे रब्बी इस या का माने क्या है मेरा रब तो बेशक अल्लाह मेरा रब है व रब्बुकुम वा का माने और रब का माने रबी हो गया कुम का माने तुम्हारा व रब्बुकुम और तुम्हारा रब बेशक अल्लाह मेरा और तुम्हारा रब है आगे इसका तर्जुमा हो जाएगा फबुदुहू तीन लफज है यहाँ पे फा लादा है ओ बु दू लादा है हु लादा है तो तीनों कट्ठे करके लिखे हुए हैं तो फा तो ओ बु दू तुम सब इबादत करो जमा कसी है हु उसकी वाहद है तो तुम सब उसकी इबादत करो तो यहां पे लिखा हुआ है और तो उसी की इबादत करो तो उसी की इबादत करो यहाँ पर पूरे का तर्जा देखें बेशक अल्लाह मेरा और तुम्हारा रब है तो इसी की इबादत करो ये इतने इतने का तर्जा जेगा रबी व रब आगे हादी हाजा तुम मुस्तकीम हाजा का मानी ये सिरातुन तुम रास्ता मुस्तकीम सीधा ये मुस्तकीम सीधा है आ, मुस्तकीम जो ना सिरत है सिरात, रास्ते की रास्ता कैसा है सीधा है तो मुस्तकीम सरातुलमस्तकीम आजा मुस्तकीम ये ही सीधा रास्ता है इस तरह भी तर्जा आपको मिल सकता है लेकिन यहाँ पर ठीक है इसी तरह लिखा हुआ है ये सीधा रास्ता है सिरात मुस्तकीम तो आयत छस है यहाँ तक तर्जमा आपका पूरा हो जाता है तो यही जाता है इस सूरत में से तो इन्हीं का तर्जमा है कोशिश करें इनको सही करके तैयार करें पीछे पांच पाँच आजात सूरतियाँ और बच जाती हैं तो एक सूरत आपकी ये हो जाती है तो थोड़ा थोड़ा तर्जम इन को ज़रा ठीक करके तैयार कर लें ताकि इनसे कोई नंबर कटे ना आपके जो बीस नंबर ये वाले हैं अल्फाजमानी वाले और सूरतों के तर्जे वाले इनमें से कोई नंबर भी कम ना हो थोड़ा सा है इतना ज़्यादा तर्जमानी इनको सही करके तैयार करें जजाक खैर